सब्सक्राइब कीजिए सोहेल कंप्यूटर चैनल को और बेल आइकॉन के बटन को दबाइए सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए। दोस्तों आज की वीडियो बहुत ही ज़्यादा दिलचस्प होने वाली है। आज की वीडियो में हम अपने व्यूवर्स के लिए एक एंटीक प्रोडक्ट लेके आए हैं। ये प्रोडक्ट 2 in 1 है। इस प्रोडक्ट को आप अपने लैपटॉप और कंप्यूटर पे भी यूज़ कर सकते हैं और इसके अलावा आप टैब और एंड्रॉयड मोबाइल पे भी यूज़ कर सकते हैं। जो दोस्त एंड्रॉयड मोबाइल के बहुत ज़्यादा यूज़र हैं उनके लिए ये प्रोडक्ट बहुत ही बेस्ट है। इसके अलावा ये जो प्रोडक्ट है ये स्टूडेंट के लिए भी बहुत ही हेल्पफुल है। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है सोहेल फारूक। आप देख रहे हैं मेरा चैनल सोहेल कंप्यूटर। तो चलें स्टार्ट करते हैं वीडियो। दोस्तों ये एंटीक प्रोडक्ट ब्लूटूथ वायरलेस टच कीबोर्ड है। ये बहुत ही अल्ट्रा स्लिम है। सबसे पहले इसकी कंपनी और मॉडल नंबर के बारे में बात करते हैं। यहाँ बॉक्स के कॉर्नर के ऊपर आप देखें कि रैपो कंपनी का है, जिसके ऊपर लिखा हुआ है द अल्टीमेट वायरलेस। ये रैपो कंपनी का कीबोर्ड है। इसका जो मॉडल नंबर है यहाँ पर मेंशन है E6700। E6700 जो है इस कीबोर्ड का मॉडल नंबर है। यहाँ पर टॉप के ऊपर आपको इसकी कनेक्टिविटी बताई हुई है कि ये ब्लूटूथ के साथ कनेक्टेबल है। इसके अलावा विंडोज़ और टैबलेट ये दोनों के साथ चलता है, यानी एंड्रॉयड हो चाहे विंडोज़ हो। यहाँ पर मैक के ऊपर भी है। इसका मतलब है कि ये कीबोर्ड जो है ये ऑलराउंडर है। इसको आप चाहे मैक पे चला लें, चाहे विंडोज़ पे चला लें, चाहे एंड्रॉयड डिवाइसों पे चला लें। यहाँ पर जो देखेंगे ब्लूटूथ टच कीबोर्ड लिखा हुआ है। उसके अलावा इसका जो कीबोर्ड का टच का बताया हुआ है कि ये बहुत ही स्मूथ है और क्लियर इसकी कनेक्टिविटी है। ये इस बॉक्स की बैक साइड है। यहाँ पर कुछ पिक्चर बनी हुई उनके बारे में डिटेल देते हैं। इस पिक्चर के अंदर जो बताया हुआ है कि ये एंड्रॉयड विंडो जो विंडो 8 है उसके साथ कंपैटिबल है, उसके बारे में डिटेल दी हुई है। यहाँ पर इस कीबोर्ड की मुकम्मल जो फीचर्स हैं उनके बारे में डिटेल दी हुई, इसकी डिज़ाइनिंग के बारे में, ये चार्जिंग के पॉइंट के बारे में बताया हुआ है। यहाँ पर इसका टच माउस आपने किस तरह यूज़ करना है उसके बारे में डिटेल दी हुई है। ये मेड इन चाइना की प्रोडक्ट है। ये इसका सीरियल नंबर है। यहाँ पर इसका प्रोडक्ट नंबर है, जिसके ऊपर इसका मॉडल E6700 वो बताया हुआ है और वाइट कलर जो है वो बताया हुआ है। चलें दोस्तों, रैपो कंपनी के ब्लूटूथ टच कीबोर्ड को अनबॉक्स करते हैं और इसके बारे में मज़ीद डिटेल आपको देते हैं। रैपो कंपनी का ब्लूटूथ टच कीबोर्ड अनबॉक्स हो गया है। सबसे पहले इसके साथ जो एक्सेसरीज आती हैं उसके बारे में डिटेल आपको देते हैं। ये इस कीबोर्ड की यूज़र गाइड है, जिसके ऊपर इसके बारे में मुकम्मल डिटेल दी हुई है। इसकी कनेक्टिविटी के बारे में आपको मुकम्मल डिटेल इस यूज़र गाइड पे भी मिल जाएगी। इसके अलावा इसके साथ एक केबल आती है जो एंड्रॉयड केबल है, जो इस कीबोर्ड को चार्ज करती है। दोस्तों अब बात करते हैं रैपो कंपनी के ब्लूटूथ टच कीबोर्ड के बारे में। सबसे पहले ये देखेंगे यहाँ पर रैपो कंपनी का जेन्युइन मोनोग्राम मेंशन है। इसके दो हिस्से हैं। एक हिस्से के ऊपर ये इसके बटन लगे हुए हैं, ये कीबोर्ड साइड है, दूसरा इसकी माउस की साइड है। इस कीबोर्ड को आप अपने लैपटॉप और एंड्रॉयड मोबाइल के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको मोबाइल के साथ इसको कनेक्ट करके बताऊंगा कि किस तरह इसको यूज़ किया जाता है। इसकी जो हर कीज़ है बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट है। इस पर अगर आप टाइपिंग का काम कर रहे हैं तो इसकी स्पीड बहुत ही ज़्यादा फास्ट होगी। इसके अलावा यहाँ ये देखें मल्टीमीडिया के ऑप्शन भी इसके ऊपर मौजूद है। इन मल्टीमीडिया ऑप्शन को यूज़ करने के लिए आपने फंक्शन की प्रेस करनी है। इसके अलावा यहाँ पर देखें कि ब्राइटनेस कम और ज़्यादा करने के ऑप्शन भी मौजूद है। अगर आप लैपटॉप के साथ यूज़ कर रहे हैं तो इससे भी आप अपने लैपटॉप की ब्राइटनेस कम और ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर माउस टच पैड है। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर भी मेंशन है रैपो टी सीरीज़। ये रैपो कंपनी के टी सीरीज़ से टच पैड कीबोर्ड है। ये देखेंगे ये बहुत ही लाइट वेट और अल्ट्रा स्लिम है। इसको आप देख सकते हैं, ये प्योर मेटल से बना हुआ है, टोटल मेटल मेड है। यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन नजर आते हैं, उनके बारे में आपको डिटेल देते हैं। सबसे पहले ये देखेंगे रैपो, यहाँ पर भी मेंशन है। यहाँ पर इसका पावर ऑन और ऑफ का बटन है। इसके अलावा जो है यहाँ पर कनेक्ट का ऑप्शन है कि अगर आप इसकी कनेक्टिविटी नहीं हो रही तो बटन पुश करके कनेक्ट कर सकते हैं। ये इसकी एलईडीज हैं, एक इसमें चार्जिंग की एलईडी है और दूसरी जो है इसकी कनेक्टिविटी की है। अब इस कीबोर्ड को मैं यहाँ पर ऑन करता हूँ तो आप देखिएगा कि इसका इंडिकेट शुरू हो गया है। ब्लू कलर का इंडिकेटर वर्क करना शुरू हो गया है। ये डिवाइस सर्च कर रही है जिसके साथ कनेक्ट करना है। ये इसकी जो यहाँ पर उभार नजर आ रहा है ये फुल बैटरी है। ये लेंथी बैटरी लगी हुई है। इसकी बैटरी टाइमिंग बहुत ही आउट क्लास है। यहाँ पर देखें कि टॉप के ऊपर इसका जो है चार्जिंग पॉइंट है। यहाँ पर आप इसकी केबल चार्जिंग वाली लगाएंगे। यहाँ अगर आप चार्जर यूज कर रहे हैं तो उसके थ्रू भी आप इसको चार्ज कर सकते हैं। चलें दोस्तों, अब इस ब्लूटूथ टच कीबोर्ड को मोबाइल के साथ कनेक्ट करके आपको बताते हैं। तो इस ब्लूटूथ टच कीबोर्ड को मोबाइल के साथ किस तरह कनेक्ट करते हैं उसके बारे में आपको डिटेल देते हैं। कि सबसे पहले ये देखेंगे यानी आपने मोबाइल की सेटिंग में जाना है। यहाँ पर ब्लूटूथ के ऑप्शन को आपने ऑन करना है। यहाँ पर आपने सर्च करना है। सर्च के दौरान जो नियर अबाउट डिवाइसेज हैं सब शो करवाएगा। यहाँ पर देखेंगे रैपो कंपनी का जो कीबोर्ड का मॉडल है E6700 आ गया है। इसके साथ हमने पेयरिंग करनी है। पेयरिंग के दौरान ये अब आपको बता रहा है कि ये आपने ये कोड टाइप करना है। यहाँ पर लिखा 962396। कीबोर्ड से हमने करना है 962396।
ये टाइप करके हमने एंटर का बटन दबाना है। ये अब देखेंगे इसके साथ पेयर हो गया कनेक्टिविटी में। इस कीबोर्ड का पेयर बनने के बाद अब हम इसको ट्राई कर रहे हैं एसएमएस करके। ये देखेंगे यहाँ पर मैंने हाई लिखकर एंटर किया है तो हाई आ गया है। इसके अलावा हाउ आर यू लिखूंगा तो हाउ आर यू आ गया। अदरवाइज आप कोई भी नोट्स वगैरह भी लिख रहे हैं तो इसको आप टाइप करेंगे तो उसमें ये बिल्कुल वर्क करेगा। इसका जो माउस टच पैड है ये देखें, ये भी मोबाइल के अंदर ऑपरेट हो रहा है। इजीली आप इसको यूज़ कर सकते हैं, बहुत ही स्मूथ है। अगर मैंने कोई चीज़ ओपन करनी है तो मैंने उसके ऊपर माउस टच पैड पे क्लिक किया है तो यहाँ पर देखें कैलेंडर ओपन हो गया है। अब यहाँ पर मैंने इसको ओके किया है। यहाँ पर देखें कि माउस इजीली वर्किंग है। आप कोई मूवीज़ देख रहे हैं या ब्राउजिंग कर रहे हैं या इसके अलावा कोई टाइपिंग कर रहे हैं तो समझे कि सेम आप अपने मोबाइल पर नहीं अपने लैपटॉप या कंप्यूटर पर टाइप कर रहे हैं। ये इस तरह आपको स्मूथ कीबोर्ड और माउस परफॉर्मेंस में मजा करवाएगा। रेपो कंपनी के ब्लूटूथ टच कीबोर्ड की बैटरी लॉन्ग टाइम है। इस कीबोर्ड की जो प्राइस है वो 1800 रुपया है। दोस्तों अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी लेटेस्ट वीडियो हो सबसे पहले दोस्तों के साथ शेयर हो। इसके अलावा जो दोस्त इसको ऑनलाइन परचेज करना चाहता है वो कमेंट बॉक्स में मुझसे रब्ता कर सकता है। मेरी हर वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। शुक्रिया।